आज हम बरौरिया से 7 किलोमीटर आगे हरदोबारा इस वॉशिंग मशीन को देखने के लिए आए थे। यहाँ पर आके पता चला कि गियर बॉक्स ख़राब है। हम साथ में अपने नया गियर बॉक्स को भी लेके आए थे, तो पुराने वाला गियर बॉक्स को निकाल लिए। उसके बाद सेम है नया गियर बॉक्स, देख सकते हैं। अब चलिए इसको बैठाते हैं। सबसे पहले इसके सील को हमने निकाल लिया। सील को बैठा लेने के बाद गियर बॉक्स को भी उसके ऊपर से लगा के सभी स्क्रू को बारी बारी से कस लेंगे। इस मशीन को बनाने के लिए भैया जब हमको कॉल किए तो फ़ोन पर ही हमको बता दिए थे कि लगता है गियर बॉक्स ख़राब है, गियर बॉक्स आप साथ में लेके आइएगा। तो इसलिए हम लेके आए थे। आके देखे तो सच में गियर बॉक्स ही ख़राब था। चलिए स्क्रू तो हमने सब कस लिया। कस के अब आगे चलिए बॉडी का भी स्क्रू कस ले रहे हैं, देख सकते हैं। उधर का 3 स्क्रू कस लिया। ये वाला थोड़ा दिक्कत कर रहा है स्क्रू इधर का कसने में। ये खड़ा करने के बाद कैसा आएगा देख सकते हैं। मशीन को हमने खड़ा कर लिया। खड़ा करने के बाद मशीन का लॉक बैठा के थोड़ा तिरछा करके मशीन को कस ले रहे हैं। इस स्क्रू को भी हम कस चुके हैं। अब आइए पल्सेटर को बैठाते हैं। सबसे पहले हमने इसका पट्टी डाल दिया। उसके बाद पल्सेटर को भी बैठा लिया और बैठा के इसका भी स्क्रू टाइट कर देंगे, देख सकते हैं। टाइट करने के बाद इसका ढक्कन भी हमने बैठा लिया। अब इसका बेल्ट चढ़ाने की बारी है। ये थोड़ा दिक्कत तो करता है बेल्ट चढ़ाने में, लेकिन आसानी से चढ़ जाता है, देख सकते हैं। बेल्ट भी हमने चढ़ा लिया। अब बारी है मशीन को चेक करने की। ये चेक करके आपको दिखाते हैं। देखिए हमने प्लग लगा लिया और प्लग लगा के मशीन को जैसे ही चालू किया, अपने पुराने अंदाज में मशीन चलने लगा। आवाज़ भी एकदम भाग गया, बिल्कुल देख सकते हैं। खूब बढ़िया मशीन चल रहा। अब हमें एक चीज़ चेक करना बाकी है कि चलने के बाद लोड लेगा कि नहीं। लोड डालने के बाद मशीन बंद थोड़ी होगा, बंद नहीं ना होगा। तो इसके लिए हमने हाथ से लोड दे के भी चेक कर लिया। मशीन चल रहा। थैंक यू, देख सकते हैं। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक